दो कैट्स हैं, चल तू थल्ले। एक नीचे उतर गई है, ये दूसरी येलो है। चलो आ जाओ, बैठ जाओ, सिट डाउन, बैठ जाओ। ये कैट भी बैठ जाएगी, इधर जल्दी बैठ जाओ। गुड। लॉन्ग टेल देखें, और ये येलो कलर की है, ग्रे कलर की है। एंड शी इज़ एंजॉइंग द सन बाथ इन विंटर सीजन। इधर देखें ना, सो जा, इधर देखो। गुड गर्ल। ये देखें जी, ये छोटी सी कैट गिलास विच पानी पींदी पई। गिलास में पानी देना अच्छी बात है, लेकिन फिर गिलास खुद में यूज़ करने चाहिए। ये देखो जी, दो शेर है, इधर देख, इधर देखो। गुड। देखो जी, शेर गाल मान लेंदा। ये दूसरा है, तुम भी इधर देखो, ओए इधर देखो। गुड। ये बिल्ली है, स्लीपिंग कैट।